हाय गाइस, ये देखिए हमारी औरा कार ये बुरी तरह एक्सीडेंट हो गई है। ये देखिए हमारा बैक पैनल पूरा अंदर चला गया है। ये देखिए हमारा क्वार्टर पैनल पूरा इन्फेक्ट हो चुका है, बैंड हो चुका है, पूरा डैमेज हो गया है। ये देखिए गाइस हमारी फ्लोरिंग चेसी बैंड हो गई है।